मेरे हस्बैंड जी ने रात में बोला था चाय बनाते टाइम पे, बोले कि शक्कर का डब्बा दे, और जबकि मैंने उनको चायपत्ती का डब्बा दे दिया तो उन्होंने बोला अरे अंधी फौज में दौड़ी, ऐसे बोला। और मैं बता नहीं सकती, मैं इतना काफ़ी खुशी हो गई कि पूछो मत कि मेरा हस्बैंड मुझे फ़ौज में दौड़ने के लिए बोल रहा है। मैं इतना ज़्यादा एक्साइटेड हो गई कि पूछो मत, वो मेरा बचपन का सपना था। लेकिन बाद में और फिर मैंने बहुत सोचा, फिर मैंने बोला कि अंधी फौज में दौड़ी, ये वाला वर्ड क्यों बोला, अंधी फौज में दौड़ी। ओहो, मतलब बखान करते करते उसमें भी बुराइयां निकाल ही दिया मेरा पति। आज मैं इसको छोड़ूंगी नहीं, आने दो उसको, आ जाए फिर मैं इसको बताती हूँ। मैं मेरी तो अंधी फौज में दौड़ा। हाँ, दौड़ते दौड़ते दौड़ने का तो बात समझ में आता है, अंधी कहाँ से बोल दिया ये। आ जाओ तुम, आ जाओ, तुम्हारी खैर नहीं मिस्टर। तुमने भी दिखाई दिया अपनी औकात।